काला पीसी तो सबको लेता है, हमको पूरा व्हाइट थीम पे पीसी बिल्ड करना है। बैगन बोले तो अपने हिसाब से कस्टम पीसी बिल्ड कराना है, जिसमें पढ़ाई लिखाई गेमिंग एडिटिंग का काम आराम से हो सके। काहे कि आजकल का लड़का लोग क्या करता है जानते हो ना, छोड़ी बताता है। अब इस पीसी का कॉन्फ़िगरेशन जान लो। i5 का 12 जनरेशन प्रोसेसर, 16 GB का रैम, 500 GB का SSD, मदरबोर्ड H610 गेमिंग वाईफाई वाला और RX 6600 ग्राफिक्स कार्ड, 550 वाट 80+ ब्रॉन्ज पावर सप्लाई और मॉनिटरवा तो दिखबे कर रहा होगा। जेब्रॉनिक्स का 24 इंच व्हाइट कलर में और ट्रांसफॉर्मर व्हाइट कलर कीबोर्ड माउस। अब ये मिड रेंज में सबसे अच्छा पीसी बिल्ड हो गया। इसमें तुम प्रीमियर प्रो, एडिटिंग, गेमिंग का काम आराम से कर पाओगे। अब सेम चीज हमारे वेबसाइट में भी जाके ले सकते हो और लिंक से भी खरीद सकते हो। ये वीडियो में तो इतना ही तक। मेरा लॉन्ग वीडियो भी आ गया, इसको भी देखो और सपोर्ट करो। खत्म।